ये मेरी सबसे पुरानी वाली बजीज़ है, येलो कलर में। इसके ही सारे बच्चे हैं। ये अंडा दी थी अपने केज में, आप देख सकते हैं। अभी अंडा आपको केज में नहीं दिख रहा है। ये अपना अंडा खुद ही खा गई है फोड़ के। इनको जब कैल्शियम की कमी होती है तो ये अपना अंडा खुद ही फोड़ के खा जाते हैं। इसमें 3 अंडे थे और ये अभी एक भी अंडा नहीं छोड़ी है। ये अपने बच्चे को ही खा गई।